मौसम चेंज हो रहा है, कोल्ड कफ भी हो रहा है। जल्दी से ये बना लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सबसे पहले तुम्हें एक ऑरेंज को ऊपर से ऐसे कट कर लेना है। उसके बाद तुम्हें एक और कट लगाना है बिल्कुल सेंटर पे, और उसके जितने भी बीज वगैरह है सब कुछ रिमूव कर लेना है। और हमने इसका थोड़ा सा रस निकाल लिया, जिसको हम एज अ सिरप यूज करने वाले हैं। नेक्स्ट तुम्हें इसे डायरेक्टली गैस में ऐसे रख लेना है, गैस को सिम कर लेना, और उसके बाद इसमें हल्दी, नमक और काली मिर्च ऐड कर लेना। एंड योर सिरप इज ऑलमोस्ट रेडी। है ना इजी और टेस्टी भी।